गाय बेचारी दादी के सारे समोसे खा जाती है। फिर दादी गुस्सा हो जाती है और गाय को मार मार कर भगा देती है। फिर गाय दादी के लिए जलेबी से भरा ट्रक ले आती है और दादी मजे से सभी जलेबी गपागप खा जाती है। लेकिन फिर भी दादी का पेट नहीं भरता है, तो दादी गाय से जूस देने को कहती है। गाय डर जाती है और खूब सारा जूस देने लगती है। फिर दादी मजे से जूस में नहाती है, लेकिन बेचारी गाय रोने लगती है। अभी तक आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया